This is episode 3 of my Ramzan series where I am sharing the foolproof recipe of crispy chicken tenders. इनको बनाने के लिए सबसे पहले मिल्क, विनेगर, सोया सॉस, हॉट सॉस, जिंजर गार्लिक पेस्ट, सॉल्ट, पेपरिका, ओरिगानो एंड रेड चिली फ्लेक्स को अच्छे से मिक्स करें। फिर इसमें चिकन स्ट्रिप्स डालकर अच्छे से थोड़ी देर के लिए मैरिनेट कर दें। मीनवाइल कोटिंग के लिए एक बोल में मैदा, पेपरिका, सॉल्ट एंड ओरिगानो को मिक्स करके सेट इट असाइड। अब एक और बोल लें और इसमें पोर इन द मिल्क एंड एग विद सम सॉल्ट एंड ओरिगानो। इसको भी अच्छे से विस्क करके सेट इट असाइड। चिकन जब मैरिनेट हो जाए तो एक एक स्ट्रिप पहले ड्राई मिक्सचर में कोट करनी है एंड देन द वेट बैटर। इसके बाद दोबारा ड्राई मिक्सचर में अच्छे से कोट कर लें। मेक श्योर टू प्रेस इट ताकि ये क्रिस्पी बने। कोटिंग बिल्कुल वीडियो की तरह ही लगनी चाहिए। बस अब फ्राई दीज इन हॉट ऑयल अंटिल क्रिस्पी एंड गोल्डन ब्राउन। इसको हम एक सॉस के साथ सर्व करेंगे जिसके लिए आपने सिर्फ मेयोनीज, केचप एंड हॉट सॉस को मिक्स करना है। नाउ दैट एवरीथिंग इज रेडी, यू कैन सी हाउ crispy the tenders turned out. Do save and don't forget to try it out.